हमने पिछली 10 एक्सरसाइज मतलब 9 एक्सरसाइजेस कर चुके हैं। अब हम अपनी आगे की एक्सरसाइजेस करेंगे 10, 11, 12। मगर अभी मैं आपको सिर्फ एक्सरसाइज नंबर 10 समझा रहा हूँ। जो हमने मिडल रो और अप रो कर ली थी, अब हम नीचे डाउन रो में आएंगे। डाउन रो में हमारा जो कीवर्ड है, हम बी और वी फॉर वैन, बी फॉर बैट, ये दो हम कीवर्ड्स छोड़ देंगे। उसके अलावा हम 4 कीवर्ड्स राइट हैंड के करेंगे, 4 कीवर्ड्स हम लेफ्ट हैंड के करेंगे। वो मैं आपको इंशाल्लाह मैं आपसे डिस्कस करता हूँ कि आपने किस तरह से उनको मैनेज करना है अपनी फिंगर्स को, कौन सी फिंगर किस कीवर्ड पर आएगी, वो मैं आपसे अभी डिस्कस करता हूँ। और गाइज़ मैं फिर आपसे एक दफ़ा और अर्ज़ करूँगा कि प्लीज़ अपनी शीट पे फोकस कीजिए, अपनी कॉपी पे फोकस रखिए, और नहीं अपनी स्क्रीन पे फोकस आपने नहीं करना है। आपने अपनी जो कीबोर्ड है आपने अपना उसके ऊपर फोकस नहीं करना है, आपने जस्ट अपनी स्क्रीन पे फोकस रखना है, उसमें गाइस आपका ही फ़ायदा होगा। एंड आई थॉट वन थिंग मोर कि क्यों ना मैं आपको जो आपकी एक्सरसाइज नंबर 11 है वो भी इसी के साथ ही शेयर कर दूं, मगर नहीं, वो फिर आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा। एक साथ आप दो एक्सरसाइजेस कवर नहीं कर पाएंगे और उसकी वजह से टाइम आप बहुत ज़्यादा ले जाएंगे। तो लेट्स मूव गाइस, आई एम गोइंग अहेड एंड मैं आपको दिखाता हूँ। मैं आपको एक स्क्रीनशॉट भी शेयर करूँगा इस एक्सरसाइज का। आपने वहाँ से देख के अपनी कॉपी में राइट कर लेना है, लिख लेना है, और उसके बाद आपने वहाँ से जो भी काम करना है आप वो अपनी शीट से देख के लिखेंगे और अपना कीबोर्ड पे देखेंगे, ना अपनी स्क्रीन पे देखेंगे। एंड जस्ट यही है। थैंक यू गाइस। हमारी एक्सरसाइज नंबर 10 है। हमने जिस तरह ऊपर 4 कीवर्ड्स किए थे लेफ़्ट हैंड के और 4 कीवर्ड्स हमने राइट हैंड के किए थे, इसी तरह अब हम अल्हम्दुलिल्लाह हमने अप रो भी कर लिए, डाउन भी और मिडल रो भी कर लिए। अब हम डाउन रो में आएंगे। फिंगर हमने अपने जहाँ पर रखते थे ASDF सेमीकोलम LKJ, हमने फिंगर्स अपनी वहीं पर ही रखनी है। जस्ट हमने जो चीज़ हमें टाइप करनी होगी हम वो फिंगर अपनी मूव करेंगे। हमें Z टाइप करना है, हम अपनी लिटिल फिंगर जो A वाली थी वही हम Z पर रखेंगे। हमें X टाइप करना है, जो S वाली थी वो हम X पर रखेंगे। हमें C टाइप करना है, जो D वाली थी वो हम C पर रखेंगे। देन ये वाली हमारी V की आ जाएगी। इसी तरह जो सेमी कॉलम पे था फिंगर वो फुल स्टॉप पर आ जाएगी, जो L पर थी वो कोमा पर आ जाएगी, जो K पर थी वो M, उससे हम M टाइप करेंगे, जो J पर थी उससे हम N टाइप करेंगे, N फॉर N। ये 4 फिंगर्स हमारी इस तरह आ जाएंगी, फुल स्टॉप, सेमी कॉलम, M एंड N। ये 4 चीज़ें हमने टाइप करनी है। और गाइस बस इसके बाद हमारी एक एक्सरसाइज और है, एक्सरसाइज नंबर 11। उसमें हम इंशाल्लाह A से Z तक कंप्लीट हो जाएंगी हमारी कीवर्ड्स, और उसमें हमारा सेमी कॉलम भी हो जाएगा, फुल स्टॉप भी और कोमा भी। ये ओवरऑल जितना भी काम होता है ये इन चीज़ों की हमें ज़रूरत पड़ती है। इसके बाद हम शिफ्ट की पर आएंगे। शिफ्ट की किस तरह यूज़ करेंगे वो जब हम शिफ्ट की पर आएंगे तब वो मैं आपसे डिस्कस करूँगा। थैंक यू गाइस।